ଏବେ ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ର ପକ୍ଷରୁ ଏକ ବଡ଼ ଖବର ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଛି। ସୂଚନା ଅନୁଯାୟୀ ଆସନ୍ତା 21ରୁ 23 ଯାଏ ବଢ଼ିବ କାଳବୈଶାଖୀ। ଆଜି 18 ଜିଲ୍ଲାକୁ ଆଲର୍ଟ କରିଛି ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ର। ଏନେଇ କେଉଁ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାରେ ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ମାତ୍ରାରେ ବର୍ଷା ହେବ, କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାରେ ଏହାର ପ୍ରଭାବ ଅଧିକ ରହିଛି ତାହା ନେଇ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଅପଡେଟ୍ ପୂର୍ବରୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ ପାଇଁ ନୂଆ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଦେଖୁଥିବେ ତେବେ ଏବେ ହିଁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ଅଲ୍ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଅନ୍ କରି ରଖନ୍ତୁ, ଯାହାଫଳରେ ପାଣିପାଗ ସଠିକ୍ ସୂଚନା ଆପଣମାନେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ ମାଧ୍ୟମରେ ପାଇପାରିବେ। ତେବେ ଲେଟ୍ ନକରି ଖବର पर नजर पकाइबा। तो वर्तमान जो खबर आसी आसंता 21 ରୁ 23 जाए कालबैशाखी प्रभाव बढ़िबो। यह प्रभाव पर घड़घड़ी सहित अधिक वर्षा हो पारे। 40 ରୁ 50 किमी बेगर पवन सहित पवन झटका 60 किमी जाए जाइपारे। यहाकु नहीं पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। 21 तारिख रे पुरी, खोर्धा, नयगड़ा, गंजाम, गजपति, सोनपुर, बौद्ध, नुआपड़ा, बलांगीर, कंधमाल, कलाहांडी, नवरंगपुर, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, मयूरभंज, केन्दुझर और सुंदरगढ़ में कालबैशाखी प्रभाव में घड़घड़ी सह वर्षा हो पारे। उपकूल ओडिशा रे विभिन्न स्थान में गरम गुड़गुड़ी जारी रहिबो। 22 तारिख रे कालबैशाखी वर्षा पाई गंजाम, गजपति, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, मयूरभंज, केन्दुझर और नवरंगपुर रे ऑरेंज वार्निंग जारी करा जाइछे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र द्वारा। ए सब जिले में विभिन्न स्थान में घड़घड़ी और वर्षा सहित 40 ରୁ 50 किमी बेगर पवन बही पारे। पवन झटका 60 किमी भी बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। सेहिभଳି खोर्धा, नयागड़ा, सोनपुर, बौद्ध, नुआपड़ा, बलांगीर, कंधमाल और सुंदरगढ़ में मध्य वर्षा हो पारे। 23 तारिख उत्तर और दक्षिण ओडिशा रे विभिन्न स्थान में वर्षा पाई ऑरेंज वार्निंग जारी करा जाइछि। आभ्यंतरीण ओडिशा रे विभिन्न स्थान में मध्य घड़घड़ी सह वर्षार आशंका रही। बस यह थिला पाणीपाग लेटेस्ट अपडेट। यहीपरि पाणीपाग सठिक सूचना जानापी आम चैनल सह जोड़ी रुहतु। एवं भी सब्सक्राइब करी ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुन, जहाँफल पाणीपाग सठिक सूचना आपण मैंने आम चैनल माध्यम पाइ।